जब आप सो रहे होते हैं तो आपके गले की मांसपेशियां इतनी ढीली हो जाती हैं कि वायुमार्ग संकरा हो जाता है। जब आप सांस लेते हैं तो हवा को संकरे गले से गुजरने में मुश्किल होती है। जब आपका शरीर हवा को नीचे की ओर धकेलता है तो यह आपके गले की ढीली ऊतकों को कंपनित करता है। इससे वह जाना पहचाना खर्राटे का शोर पैदा होता है। यह हानिरहित हो सकता है। तेज खर्राटे ऑक्सीजन की कमी का संकेत भी हो सकते हैं।